लोड देखो कितना पड़ रहा है, 8 फुटी का। मट्टी देखो टायरों के बीच में कहाँ लो फेंक दी मैं टूट रही। दूसरे की लो में है भाई, पीछे का भी गियर दूसरा ही है, गियर में चल रही चक्का बड़ा रखिए भाई। देखो भाई दूसरी का जो तवा है आधा गया चौकस पूरा, ज़्यादा ही है। पहियों में पड़ रही भाई मट्टी पूरी। ये देखो भाई 8 फुट परम। ट्रैक्टर की आवाज़ सुनो, घुमा दिया।